दोस्तों मैंने परचेज कर लिया iPhone 11 और ये हो गए हमारे ईयरपॉड्स और ये हो गया हमारा USB Type-C 20 वॉट पावर अडेप्टर। देख लो थोड़ा, USB Type-C पावर अडेप्टर और ये हमारे ईयरपॉड्स, ठीक है। और सबसे खतरनाक चीज़ जो मुझे ही पसंद है और आपको ही पसंद है, iPhone 11। तो दोस्तों मैंने खरीदा है गेमिंग के लिए या नॉर्मल यूसेज के लिए iPhone बेस्ट है ना। और चलो फिर अनबॉक्स करते हैं। पहले तो इसका डब्बा ये रहा, फोन का है, फोन को रखते हैं ना। और ये थोड़ा इसका डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, ये भी दिखाया था, ठीक है। और ये हो गई इसकी USB Type-C to लाइटनिंग पोर्ट, ठीक है ना। ये मैंने परचेज़ किया दोस्तों आई एम्पोरियम से, आप भी कर सकते हैं, बढ़िया देते हैं, ऑथराइज रीसेलर हैं एप्पल के, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अभी तो फ़ोन को रखते हैं साइड में, फ़ोन यहीं पर रहेगा, ठीक है ना। तो अभी तो मैं करता हूँ, ये रहा आपका अडेप्टर, ये आपको लेना पड़ेगा, बॉक्स के अंदर नहीं मिलता, ठीक है ना। तो आपको लेना परचेज तो करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब चलते हैं, पेपर वर्क है, ठीक है ना, ये पेपर वर्क। और ये रहा हमारा अडेप्टर, तो ये रहा इसका पोर्ट, ठीक है ना। तो देखो दोस्तों, मैं तो ज़्यादा अनबॉक्सिंग करता नहीं, तो मुझे तो इतना एक्सपीरियंस है नहीं। ये था अडेप्टर और ये रहा हमारा ईयरपॉड, ठीक है ना। मैं ले लिया यार, मैंने किसी और कंपनी जो ब्लूटूथ हेडफोन यूज़ करूँगा तो इसी पे ले लेते हैं थोड़े ही, इसलिए मैंने ये ले लिया डायरेक्ट, ऐसे मैंने खेल लिया, देख सकते हो डायरेक्ट ऐसे आते हैं तुम्हारे पास, ठीक है, बॉक्स के अंदर। और इसको अगर हम ऐसे मूव करें तो इसके अंदर फुल अंदर भी रखते हैं, तो अंदर इसके भी थोड़ा सा मटेरियल आता है, तो अगर हम पढ़ेंगे कोई भी नहीं करता। USB Type-C, ठीक है, अडेप्टर। और ये मैंने लिया 20 वॉट का, ठीक है, तो मुझे पड़ा ये वही 1900 का, कितने का होता है। तो अभी सब हमने अनबॉक्स कर दिया, ठीक है, सब कुछ अनबॉक्स हो गया। अब चलते हैं, तो ये है मेरा iPhone 11। कैसा लगा बताना, ठीक है। लेते हैं। अब आप पूछ रहे होंगे मैंने परचेज़ कैसे किया, तो भाई मुझे तो मिला था डिस्काउंट HDFC बैंक से, तो मुझे पड़ गया ये सबके साथ मुझे 57 का पड़ गया। तो काफ़ी अच्छी डील दे दी उन्होंने, तो मैंने बोला चलो भाई ले लेते। मैंने जो वेरिएंट परचेज़ करा है वो है 128 GB का, ठीक है ना। अफोर्डेबल है, यही सबसे अफोर्डेबल है, आपको ही पता, मुझे ही पता है, ऑनलाइन लो क्या आपको, ठीक है। ये रहा आपका फ़ोन, इसकी थोड़ी सी देखते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, ये iOS है, एप्पल है, ठीक है, और कुछ नहीं है। तो ये था रिव्यू, अरे एक बात तो भूली भाई, चलो चार्ज करके भी देख लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हो रहा है चार्ज, बस ये था इस वीडियो के अंदर। Take my eyes open to force reality.